अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज मैंने बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा, बहुत ही ज़्यादा ईजी सा बीफ कीमा बनाया। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने हाफ़ कप ऑयल लिया है। उसके अंदर मैंने गरम मसाला ऐड किया है, तेज़पत्ता ऐड किया है, प्याज ली है और बीफ कीमा लिया है। अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं इसे। जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने 1 टेबलस्पून लिया है, नमक लिया है, हल्दी पाउडर लिया है, कुटा धनिया लिया है, गरम मसाला पाउडर लिया है, कुटे लाल मिर्च लिया है। मसालों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसमें। टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पर 4। टमाटर डालने के बाद मैं 30 मिनट तक इसे ढककर पकाऊंगी। इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे, प्याज टमाटर के पानी से खुद ही पक जाएगा। हरी मिर्च डाली है, अदरक डाला है इसमें। अब मैंने 5 मिनट तक और कुक करूँगी। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा और बहुत ही ज़्यादा ईजी सा हम लोग का कीमा बनकर रेडी हो चुका है। आप लोग इससे ज़रूर ट्राई करें, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। अल्लाह हाफ़िज़।